हाय गाइस, गुड मॉर्निंग। आप सभी कैसे हो? आज खेल रहे हैं हम डेथ मास्टर इंडिया। हम आज ईंटों में ऊपर के जा रहे हैं या तो ये लगाते हैं। मेरी पहली गेमिंग चैनल सब्सक्राइब जरूर से कर देना प्लीज़। लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर कर देना और मेरे शॉर्ट वीडियो में मूवी देखना। वो इंडियन बाइक की वीडियो है और बहुत भी बाइक बड़ा भी है। मैं रियल में भी सिंपल ऐसे हुआ पेट्रोल भी कम है। अभी जाना नीचे करना पड़ेगा। नीचे करना नीचे जा रही है गाड़ी। गाड़ी नीचे जा रही है थोड़ा बच्चे। नीचे पहुँच गए तो फिर 500 रुपये पड़ गया। 1000 रुपये पड़ गया। टमाना पड़ेगा। आप मुझे सब्सक्राइब करोगे तो मैं गेमिंग पीसी बनवाऊँगा। फिर उसके बाद आपको मज़ा आ जाएगा। पेट्रोल खत्म पीछे को डाल लेते हैं। फुल कर चुके हैं अभी। सीधे बाजू में पेट्रोल पंप है। ऐसे में वहाँ से जाने वाला था। वहाँ से जाना था। अभी मोड़ लेते हैं। मोड़ लेते हैं। कि यहाँ पर ही ये लोडिंग करने का बड़ा नहीं हो जाएगा। थोड़ी देर कर देते हैं। गाड़ी बुलाना पड़ेगा। अभी बड़ी है। रिवर्स डाल लेते हैं हम। अभी रिवर्स होते हुए फुल रिवर्स लेते हैं। फुल रिवर्स ले लेते हैं। स्टॉप कर देते हैं। पेट्रोल पंप के अंदर घुसा जाएंगे। पेट्रोल पंप के अंदर घुसा लेते हैं। पेट्रोल पंप के ऊपर घुसा लेते हैं। हो गया। सीधे जाते हैं। पैसा बहुत है। पैसा बहुत है। मुझे टाटा ट्रक खरीदना है। जाना पड़ रहा है। सर नाचो करके मजा आता है। ये रोड में पहली बार आया। मैं गेमिंग में पहली है।
से भी उड़ा लेते हैं आप। यहाँ से भी उड़ चुकी है, अभी यहाँ से भी उड़ा लेते हैं। यहाँ पर नदी देखो क्या सुहाना लगा, सुहाना। अभी यहाँ से फिर एक बार हम आ चुका है, फिर एक बार हम आ चुका है। अभी यहाँ पर हम आ चुका है, सीधा जाते हैं, सीधा जाते जाते फिर क्या बिगाड़ी आना नहीं, सीधा आ चुकी है। अभी हाईवे पर जम बैठ के पहुँचने वाले हैं, सिर्फ 2-3 मिनट की सफ़र है। आज में क्या हुआ है मालूम पड़ रहा नहीं। 1500 रुपये खड़ोच के एक बस को ज़मीन के अंदर घुसाया। फिर अभी यहाँ बागरे के ऊपर काम कर रहे थे, कैमरा बदल के देखते हैं, कैमरा बदल के थोड़ा जाते कैमरा बदलने भी बदल लेते हैं। इधर नहीं रहा कैमरा दबा नहीं पाया। फिर एक बार ट्राई कर लेता हूँ। 360 घुमा सकता हूँ मैं। अब यहाँ से सीधा कट मार के जाने का, यहाँ से बस को कट मारने का। यहाँ खाने का ढाबा आ चुका है, हम खाते नहीं है, सीधा जाते हैं। हमारा पेट्रोल भी खाली होने आया है, सीधा पहुँचने वाले हैं यहाँ। सिर्फ 10-15 मिनट, 1 मिनट, 2-3 मिनट की सफ़र है, शायद 2 मिनट पहुँचने वाले, 1 मिनट की सफ़र है। सीधा जाने का, सीधा जाके अभी टर्न मारने का, टर्न लेने का, घुमाओ। ये लकड़ी की है ना, वहाँ से जाते हैं। तो टूट चुका है गाड़ी, पेट्रोल भी नहीं है। हाँ, अभी सीधा अंदर जाते हैं, अंदर वहाँ से जाने का। मैं वहाँ से पत्थर है, ये ईंटों लाए तो लकड़ी की दुकान पर क्यों लगते हैं। बाय बाय गाइस, अगली वीडियो में मिलेंगे। इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना, बेल आइकन को दबाना ना भूले। ये ट्रक के अंदर मॉडिफिकेशन कराऊँ मैं। बाय बाय, स्टॉप, बाय बाय।